प्यारे बच्चों, एडी किड्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलो जल्दी से सीखें जानवरों के नाम यानी एनिमल्स नेम। एडी किड्स को सब्सक्राइब जरूर करिए। गोरिल्ला, बोलो बच्चों, ये है गोरिल्ला। देखो ये गोरिल्ला क्या खा रहा है। Horse. This is a horse. See? Horse. Horse यानी घोड़ा। Fish. ये रही फिश और फिश को बोलते हैं मछली। These are fish. Frog. ये रहा फ्रॉग। फ्रॉग यानी मेंढक। देखो ये है मेंढक यानी फ्रॉग। क्रोकोडाइल, ये रहा क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ बोलते हैं। देखो ये बड़ा ही खतरनाक क्रोकोडाइल है। पेंगुइन, ये रहा पेंगुइन। देखो ये कैसे पेंगुइन छोटे छोटे कदमों से चल के समुद्र के पास जा रहा है। पेंगुइन पानी के पास रहते हैं और ये बर्फीले इलाकों में रहते हैं। बोलो पेंगुइन। रैबिट, ये रहा रैबिट। रैबिट यानी खरगोश। देखो ये कितना प्यारा खरगोश है। खरगोश को बोलते हैं रैबिट। बेर, बेर यानी भालू। See, this is a bear. बेर को हिंदी में भालू बोलते हैं। एलिफेंट, ये रहा एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में बोलते हैं हाथी। बोलो हाथी। ईगल, ये आ गई ईगल। ईगल यानी चील। ईगल यानी चील। गोट, बोलो बच्चों गोट। गोट को कहते हैं बकरी। बोलो बच्चों बकरी। पीकॉक, ये रहा पीकॉक।
प्यारे बच्चों, इस वीडियो को जल्दी से लाइक करिए। पीकॉक को हिंदी में मोर बोलते हैं। बोलो, मोर यानी पीकॉक। ज़ीब्रा, ये रहा ज़ीब्रा। देखो बच्चों, ज़ीब्रा कैसे ग्रास खा रहा है। लायन, ये रहा लायन। और लायन को क्या बोलते हैं? शेर। टाइगर, ये रहा टाइगर। टाइगर यानी बाघ। बोलो, बाघ। डियर, बोलो डियर। डियर यानी हिरन। ये रहा एक हिरन। डियर को हिंदी में हिरन बोलते हैं। पैरट, ये रहा पैरट। पैरट यानी तोता। बोलो, पैरट यानी तोता। पांडा, ये रहा पांडा। पांडा होता है ब्लैक एंड व्हाइट कलर का और इसको बैम्बूस खाना बहुत पसंद होता है। काऊ, काऊ। काऊ यानी गाय। बोलो, काऊ यानी गाय। राइनो, ये है राइनो। राइनो यानी गेंडा। बोलो, राइनो यानी गेंडा। फॉक्स, ये है फॉक्स। और फॉक्स को हिंदी में बोलते हैं लोमड़ी। देखो, ये रही एक लोमड़ी यानी फॉक्स। वुल्फ, ये है वुल्फ। वुल्फ यानी भेड़िया। वुल्फ यानी भेड़िया। डोंकी, ये है डोंकी।
डोंकी यानी गधा। बोलो बच्चों, डोंकी यानी गधा। कैमल, ये रहा कैमल। कैमल यानी ऊंट। कैमल यानी ऊंट। शीप, बोलो शीप। शीप यानी भेड़। शीप यानी भेड़। डक, ये है डक। डक को हिंदी में बतख बोला जाता है। प्यारे बच्चों, जल्दी से एडी किड्स को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।